दोस्तों तो आज हम खाएंगे पार्ले जी बिस्किट के साथ पानी। पानी चिकी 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 पानी। ठीक है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमें भी थोड़ा सपोर्ट करो। तो यहाँ आए थे केरला में काम करने के लिए। अभी लॉकडाउन लग चुका है, अच्छा यूट्यूब में वीडियो डाल के सब आदमी बोल रहा है कि पैसा भी मिल सकता है। तो ठीक है दोस्तों, ये था हमारा वीडियो। अगर अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा।